अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपसे सर्दियों के मौसम में होने वाली एक बीमारी यानी खांसी के बारे में बात करना था। खांसी दो तरह की होती है। एक को हम खुश्क खांसी कहते हैं, जिसमें या तो बलगम नहीं आता या बहुत ही कम आता है, और दूसरी तरफ खांसी जिसमें बहुत ज़्यादा बलगम आता है। खांसी अगर खुश्क हो और इसका बरवक्त इलाज ना किया जाए तो ये बहुत नुकसानदेह साबित होती है और दमा भी हो सकता है, खुदा न खास्ता। इसलिए खांसी का इलाज करना बहुत ज़रूरी है। बलगमी खांसी में भी रात भर खास के नींद नहीं आती और इंसान बेचैन रहता है। इन दोनों तरह की खांसियों के अलावा किसी को काली खांसी भी हो सकती है, और इसके अलावा जो सिगरेट या हुक्का पीने वाले होते हैं उनमें बलगम बहुत ज़्यादा होता है और वो आसानी के साथ खारिज नहीं होता। खांसी की वजह डस्ट एलर्जी या किस्म की और एलर्जी भी हो सकती है, और इसके अलावा फेफड़े की कोई बीमारियां, टीबी वगैरह या सर्दी लगने से भी खांसी हो सकती है। अगर आपको खुश्क खांसी है तो इसके लिए घरेलू तौर पर 3-4 सादा नुस्खे हैं। 3-4 इसलिए कि जो आपको आसानी से मिले या जिससे आपको फ़ायदा हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 1, 6 अदद बादाम ले लें, उसे गर्म पानी में भिगो दें कुछ देर के लिए, और उसका छिलका उतार कर उसे बारीक पीस लें और उसको मक्खन में और थोड़े से शहद में मिलाकर चाट लें। ये अमल दिन में 2 बार दोहराएं। इंशाअल्लाह 3-4 दिन दोहराने से आपको आराम आ जाएगा। इसके अलावा अनानास, अगर आपको ताज़ा मिल जाए तो अनानास खाना भी खांसी के लिए बहुत मुफीद है, क्योंकि इसमें ऐसे मुरक्कबात पाए जाते हैं जो खांसी को फौरी तौर पर आराम देते हैं। इसके अलावा 1 छोटा चमचा सौंठ का पाउडर और 1 छोटा चमचा दालचीनी, और इसमें 1 बड़ा चमचा या 1.5 बड़ा चमचा खालिश शहद मिला के दिन में कई 4 बार चाटे। इससे भी खांसी को बहुत आराम मिलता है। इसके अलावा गर्म पानी में नमक डालकर या हल्दी डालकर उसकी भाप लेने से भी खांसी को बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। और खुश्क खांसी में गले में खारिश से महसूस होती है, इसलिए आप गर्म पानी में नमक मिलाकर उसके गरारे करें। ये भी खुश्क खांसी के लिए मुफीद है। जहाँ तक तल्ख या बलगमी खांसी का ताल्लुक़ है, उसके लिए 2 चीज़ें। एक तो आप 1 छोटा चाय वाला चमचा काली मिर्च ले लें, और 1 चमचा 2 चमचे शहद चाय वाले। एक किसी बर्तन में पानी को उबाल लें। जब पानी उबलने लगे तो इसे किसी गिलास या प्याली वगैरह में निकाल कर इसमें काली मिर्च और शहद डाल दें और इसको 15 मिनट के लिए ढाँप के रख दें और फिर पी लें। इंशाअल्लाह इसके इस्तेमाल से भी बहुत जल्द आराम आ जाएगा। ये अमल आप दिन में 2-3 बार करें। इसके अलावा आप 30 ग्राम हल्दी, बाज़ार से पैकेट वाले पिसा हुआ हल्दी लेने के बजाय आप अपने सामने पंसारी से 30 ग्राम हल्दी लेके उससे पिसवाएं और उसके बड़े साइज़ के कैप्सूल में भर लें, और दिन में सुबह नाश्ते के 1 घंटे बाद और रात को खाने के 1 घंटे के बाद नीम गर्म पानी से ले लें। इनसे इंशाअल्लाह बलगम फौरी तौर पे खारिज हो जाएगा।
اس کے علاوہ اگر آپ کو ان آسان نسخوں سے آرام نہیں ملتا تو ایک اور بزرگ کا بتایا ہوا قدیمی نسخہ ہے جو کہ میں آپ کو ویڈیو کے آخر میں شیئر کروں گا۔ اس میں کالی کھانسی اور سگریٹ اور حقہ پینے والوں کا بھی علاج شامل ہے۔ شکریہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر بیماری سے محفوظ رکھے اور ہم سب کو صحت عاجلہ و کاملہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔